In case of fire, listed and approved firefighting systems play an extremely critical role. फायर अलार्म सिस्टम आपको दिखाया जा रहा है। ये इंस्टॉल हो रहा है रॉयल माल एंड रेजिडेंसी वेरिएंट है। ये वाली इसके साथ आपका स्प्रिंकलर आएगा। जब भी कहीं आग लगेगी और उसे हीट मिलेगी 60 सेंटीग्रेड पे, जब उसे हीट मिलेगी तो वो ऑटोमेटिकली इसमें एक पारा होता है छोटा सा जो ब्लास्ट हो जाएगा। तो उस सूरत में पानी शावरिंग शुरू हो जाएगी। आपके यहाँ जिस एरिया पे आग होगी उस एरिया पे शावरिंग। ऊपर जा रहा है 4 इंच डाया है इसका, और इसके साथ फायर रील होंगी जो कि यहाँ पे हम कप में लगाएंगे, बिल्कुल यहाँ पे होगी मेरे पीछे इस साइड पे। तो उससे ये फ़ायदा होगा कि 100 फीट पाइप होगा। ये जितने भी अपार्टमेंट्स आप मेरे पीछे देख रहे हैं उनमें ये है कि अगर आग होती है तो यहाँ से वो फायर रील का पाइप खोल के आप लेके जा सकते हैं, उससे आप आग में जा सकते हैं। Adequate water pressure is not only a mandatory requirement, but it is also important for the safety of people, property protection, and minimal business interruption. फायर फाइटिंग आपके सिस्टम के लिए इंतहाई ज़रूरी है। आपकी बिल्डिंग और प्लाजे में फायर फाइटिंग होनी चाहिए। फायर अलार्म सिस्टम भी होना चाहिए, उसकी भी मैं आपको वायर दिखाता हूँ। ये जी फायर अलार्म की वायर है, और यहाँ पे स्मोक डिटेक्टर लगेगा और हीट डिटेक्टर लगाए जाएंगे। हीट डिटेक्टर आपकी किचन वाली साइड पे होगा, और ये किचन है, यहाँ ये किचन है और इसमें ये हीट डिटेक्टर है।
और यहाँ पे ये लॉन्च है, ईवी लॉन्च। और यहाँ ये हमारी वायर है रेड कलर की, ये वाली, इससे स्मोक डिटेक्टर कनेक्ट होगा। फायर ड्रिल लगी हुई है 100 फीट पाइप के साथ। 13 फीट के बाद एक स्प्रिंकलर है। बिलफार्स जिस तरह गाड़ी अगर कोई खड़ी है, जिस तरह ये गाड़ी सामने खड़ी है, अगर इसमें फायर होती है तो इसके ऊपर बिल्कुल एक स्प्रिंकलर लगा हुआ है जो इसकी आग बुझा देगा। डिपेंडेंट टाइप शेप में लगे हुए हैं स्प्रिंकलर्स। शावरिंग स्प्रिंकलर्स हैं। मेन पंप इनके साथ 750 GPM का कनेक्ट होना है। ये जी स्प्रिंकलर है और ये गाड़ी खड़ी है। अगर इन केस इसमें फायर होती है, आग लगती है, तो इसे बुझाने के लिए ये स्प्रिंकलर है जो 8x8 का एरिया कवर करेगा और इस गाड़ी में लगी हुई आग को बुझाने। During such hazardous situations in high-rise or super high-rise buildings, the fire pump starts when the pressure in the fire sprinkler system drops below a threshold. और फायर सेफ्टी को मद्देनज़र रखते हुए अच्छे क्लैंप, अच्छी क्वालिटी के क्लैंप लगाए गए हैं। थ्रेडिंग रॉड अच्छी कंपनी से इंपोर्ट करके लगाए गए हैं और फिशर इंडेक्स के फिशर लगाए गए हैं जो कि एक अच्छे और मौसर फिशर्स हैं जिन्हें एंकर बोल्ट भी कहते हैं। आपने देखा, आपको फायर फाइटिंग सिस्टम दिखाया गया है जो कि रॉयल मालन रेजिडेंसी बहरिया एनक्लेव में लगाया जा रहा है। आप देख सकते हैं अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी ये बिल्डिंग सारी।